हेलो न्यू कमर मेडिकल एक्सपर्ट मेडिकल प्रोफेशनल्स, स्वागत है मेरा चैनल मेडिसिन आचार्य पे। आज की जो वीडियो है वो पुरानी खांसी पे है। अगर कोई पेशेंट, एडल्ट पेशेंट आपके पास पुरानी खांसी लेके आते हो, जिसको बरसों से खांसी चल रही हो, तो कुछ टैबलेट्स, स्पेशल टैबलेट्स है जिनके फॉर्मूले मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले टैबलेट का जो फॉर्मूला है वो है मोन्टालुकास 10 mg, एसिप्रोफाइलिन 200 mg प्लस फैक्सोफेनाडिन 120 mg। नेक्स्ट टैबलेट का जो फॉर्मूला है वो लिवोफ्लॉक्सिसिन 750 mg। नेक्स्ट जो कैप्सूल होगा या टैबलेट होगा उसका फॉर्मूला बी कॉम्प्लेक्स टैबलेट 2 कैप्सूल। रात में सोते टाइम एक एक कैप्सूल दीजिए, जरूर फायदा होगा। अगर मेरे वीडियोस मध्यम वर्गीय परिवारों के लिए अगर इकोनॉमिक हो तो जरूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।